हेलो फ्रेंड्स, मोनिका की रसोई घर में आपका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और साथ ही किसी नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी खांसी का काढ़ा। इसे बनाना बहुत आसान है। आइए इसे बनाने के लिए किन किन सामान की आवश्यकता है देख लेते हैं। 1 चम्मच असाड़ू, यह किसी भी जड़ी बूटी वाली दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएंगे। अदरक, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। 1/4 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच काली मिर्च, 1/4 चम्मच काला नमक और थोड़ा सा गुड़, 1 चम्मच अजवाइन और आधा पानी। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। अब हम गैस पर एक पैन रख देंगे और उसमें पानी डाल देंगे। अब पानी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सभी सामान जो हमने लिए थे वो एक साथ इसमें डाल देंगे और इसे पानी को उकलने देंगे। इस काढ़े को हम आधा कर लेंगे, इसे बॉईल होने देंगे हम, और इसका पानी जब आधा हो जाए तब हम इसे बंद कर देंगे। अब हमारा काढ़ा बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। यह पूरी तरह आधा हो गया है। अब हम इसे छान लेंगे। अब हम एक कटोरी में इसे छान लेंगे। अब हमारा यह काढ़ा बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब 1 चम्मच इसे पीकर सो जाइए। इसके बाद में हमें पानी नहीं पीना है और इसे ओढ़ के सो जाना है। इससे आपकी पुरानी से पुरानी खांसी भी सही हो जाएगी। एक बार इसे बनाकर जरूर ट्राई कीजिएगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।